हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं पूरा विश्वास आ गया हूँ एक नई वीडियो लेके, जो कि है कैसे आप कोई भी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं प्लस वॉलपेपर के साथ। उसके लिए पहले आपको प्ले स्टोर में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है जैस एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन से आप बहुत सारे रिंगटोन्स, वॉलपेपर एंड नोटिफिकेशंस डाउनलोड कर सकते हैं। ये प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारे वॉलपेपर, बहुत ही सारे वॉलपेपर, अनगिनत वॉलपेपर, प्लस इसमें कैटेगरीज में भी आपको दे देगा कि आपको कौन सा वाला वॉलपेपर चाहिए और नहीं चाहिए। अब यहाँ पर अपने मन से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कि मैंने अभी महादेव वाला वॉलपेपर सेलेक्ट किया है और ये बहुत ही अच्छा है। मेरे को तो ये एप्लीकेशन बहुत ही अच्छी लगती है। मैं सोचा आपको भी बता दूं, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई। थैंक यू मेरे वीडियो देखने के लिए। इस बार हमारा लाइक एम है 10 का, इसे